एक बार एक सड़क का कुत्ता गार्डन में चैन से सो रहा था। तभी गार्डन के बाहर से एक आंटी जी हैंडबैग लेकर गुजर रही थीं। अचानक एक चोर उनका बैग छीनकर भागने लगा। शोर सुनते ही कुत्ता चौकन्ना हो गया। वो जोर से भौंकता हुआ चोर के पीछे दौड़ पड़ा और उसे पकड़ लिया। डर के मारे चोर बैग वहीं छोड़कर भाग गया। उसी वक्त एक पुलिस वाला आ पहुंचा और चोर को गिरफ्तार कर लिया। आंटी जी और पुलिस वाले ने उस वफादार कुत्ते को दिल से शुक्रिया कहा, पर किसी ने भी लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।